ઇન્ડસ યુનિવર્સિટી રાંચરડા કેમ્પસ ખાતે દસમો દીક્ષાંત સમારોહ યોજાયો જેમાં વિવિધ કોર્સના વિદ્યાર્થીઓને ડિગ્રી તેમજ એવોર્ડ આપવામાં આવ્યા યુનિવર્સિટી મુજબ આ વર્ષે એક હજાર બેસો અઠ્ઠાવન યુજી ત્રણસો સડસઠ પીજી અને આઠ પીએચડી વિદ્યાર્થીઓને ડિગ્રીનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું પ્રસન્નતા विभिन्न प्रकार की एक अलग ही प्रकार की एक इंस्टीट्यूट का प्रारंभ करने जा रहे हैं उसका नाम है इंडस एडवांस ग्रीन नैनो टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट जिसमें कि आपने नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में बहुत सुना होगा लेकिन इस टेक्नोलॉजी में इस इंस्टीट्यूट के अंदर हम जो प्लांट के स्टेट होते हैं उससे हम नैनो पार्टिकल्स बनाएंगे जिसमें कि किसी भी प्रकार का पॉल्यूशन नहीं होगा और उसमें ज़ीरो कार्बन फुटप्रिंट होगा और इस ग्रीन नैनो टेक्नोलॉजी से हम विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट्स बनाते हैं जैसे कि मेडिसिन में है तो हम एंटीबायोटिक्स एंटी, एंटी कैसेड्रग्स इम्यूनो मॉड्यूलेटर्स और डायग्नोस्टिक एजेंट्स बना सकते हैं इंडस्ट्री के अंदर हम ऑटोमोबाइल हो एविएशन हो या किसी भी प्रकार के इंडस्ट्री हो उसके अंदर हम ग्रीन नैनो पार्टिकल्स को यूज़ करके कर उसमें प्रोडक्टिविटी बढ़ाएंगे और एग्रीकल्चर में या फूड इंडस्ट्री में हम उसको धरती में डाल के उसकी उर्वरा शक्ति को भी हम आगे बढ़ा सकते हैं तो इस प्रकार से ये भारत की या कहें एक प्रकार से एशिया में पहली इस प्रकार की इंस्टीट्यूट होगी जो कि हम प्रारंभ करने जा रहे हैं अग्नि का उद्घाटन देश के प्रख्यात कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर ब्रिजेश पटेल जो की पद्मश्री पद्म, श्री, पद्म है उनके हाथों से होगा